हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आपके द्वारा मेरे वीडियो देखे और पसंद किए जा रहे हैं, उसके लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं रेनू मित्तल, एक अरोमा थेरेपिस्ट, वेज फ्लावर थेरेपिस्ट, रेकी हीलर और शिवयोगी हूँ। आज का टॉपिक है कफ, कोल्ड, साइनस, एस्थमा। सर्दी बहुत है और इन सब चीज़ों के होने की संभावना बनी रहती है। इस सबको देखते हुए आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे कि एरोमा थेरेपी इन सब चीज़ों में कफ, कोल्ड, साइनस, एस्थमा और सांस लेने की परेशानियां होती हैं, उस पर कैसे काम करती है। यूकलिप्टिस, थाइम, बेसिल, काजूपुट, ब्लैक पेपर, ये कुछ ऐसे एसेंशियल ऑयल हैं जो इन सब पर काम करते हैं। अगर किसी की नाक बंद है, सर्दी लगी हुई है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, या अस्थमा की वजह से कि सांस लेने में दिक्कत हो रही है, सांस फूल रही है, एलर्जी है, सांस फूल रही है, सांस ली नहीं जा रही है, की वजह से अगर गले में हमेशा लगता है कि कफ है, नाक में कफ है और सांस ठीक से नहीं ले पा रहे हैं, तो इन सब चीजों में ये एसेंशियल ऑयल काम करते हैं। सांस लेने को आसान ही नहीं बनाते हैं, बल्कि रोग भी ठीक करते हैं। गले, नाक और छाती के कफ को बाहर निकालने में हेल्प करते हैं। अब हम देखेंगे कि ये कैसे होता है। देखिए, एक तो डायरेक्ट इनहेलिंग से भी ये इसमें सांस लेने में बहुत आसानी होती है। और इसके अलावा डिफ्यूज़र में एसेंशियल ऑयल के लगाने के तरीके यही हैं। डिफ्यूज़र में लगा के अगर आप रहते हैं कमरे में, तो उसके अरोमा ऑयल के सांस के द्वारा भीतर जाने से धीरे धीरे आपको सांस लेने में भी आसानी होती है, और आपके छाती में जमा, नाक के आसपास, गले में जो कफ होता है वो भी रिलीज होता है। इसके अलावा ये ये देखिए, ये एक रोल ऑन है जिसमें कुछ अच्छे अच्छे एसेंशियल ऑयल का ब्लेंड किया गया है। इसको यूज करना बहुत आसान है। ऐसे बस खोला और इसको यहाँ पर टेम्पल्स पर इधर और इधर रोल करके लगा लेना है, और कान के पीछे यहाँ पर ये, और नाक के दोनों तरफ यहाँ ये, और इधर ये, इस तरह से इसको रोल रोल कर करके इसमें जो ब्लेंड बना हुआ है वो आपके यहाँ लग जाएगा। और फिर इसमें से जो आने वाली खुशबू है वो आपके नाक के थ्रू आपके ब्रेन को जाएगी, और आपका काम होगा। आपको थोड़ी ही देर में लगने लगेगा कि जैसे सांस लेना आसान हो रहा है। इसके अलावा यहाँ पर रिस्ट में भी इसको ऐसे ऐसे घुमा के जो है लगा लेंगे, और फिर यहाँ पर नर्व्स होती हैं, तो उसकी वजह से नर्व्स के थ्रू, स्किन के थ्रू ये अंदर जाता है। इसके अलावा अंदर जाने के अलावा आपके यहाँ लगा हुआ है, आप बीच बीच में इसको ऐसे स्मेल कर सकते हैं। ये डायरेक्ट इनहेलिंग भी हो जाएगा साथ ही साथ, तो इससे बहुत फायदा होता है। बंद नाक खुल जाती है, सांस लेने में आसानी होती है। ये देखिए, ये हमने इसका नाम ही इसलिए इजी ब्रीथ रखा है। ये इनहेलर है, इसको ऐसे खोला और नाक के पास ले गए, डीप ब्रीथ, थोड़ी देर होल्ड भी करना है जिससे वो एसेंशियल ऑयल आपके अंदर यहाँ पर स्टे करे थोड़ी देर, और फिर उसको एक्सहेल कर देना है। तो ये भी आपको सांस लेने में बहुत ही इजी बनाता है। और ये जो सब साइनस में यहाँ यहाँ सब जो यहाँ ऐसा भारीपन जो होता है वो आपका रिलीज होता है। ये आंखों पे भी होता है यहाँ पर,
तो आपको कंजेशन उसका रिलीज होता है, उससे बहुत ही फायदा होता है। एक ये थाइम है, ये इसकी रब है, जैसे विक्स वेपोरब आती है उसी तरह एसेंशियल ऑयल की ये थाइम रब हमने बनाई है। और इसको क्या करना है, बस इसको खोल के थोड़ा सा इसमें से ऐसे निकालना है और चेस्ट में आप रब करिए, बैक में रब करिए और पैर के तलवों में इसको रब करना है। ये काम आप रात में कर सकते हैं और पैर के तलवों में रब करके उसमें सॉक्स पहन लीजिए और फिर उसके बाद लास्ट में उसको सो जाइए। तो इससे जो है आपको रात में अच्छी नींद भी आएगी, क्योंकि आपको सांस लेने में आसानी होगी। और सुबह जब आप उठेंगे तो आप देखेंगे कि आपके कफ, कोल्ड, साइनस, अस्थमा वगैरह में काफी फायदा हुआ है। धीरे धीरे करके ये इससे आपका पूरा खत्म हो जाएगा। देखिए, एलोपैथिक दवाइयां अगर आप ले रहे हैं, जो ट्रीटमेंट आपका चल रहा है उसको बंद नहीं करना है, वो मेडिसिन खाते रहिए। लेकिन होता क्या है कि एलोपैथिक दवाइयों से कई बार बहुत सारे साइड इफेक्ट होते हैं। कभी जो है कफ एकदम सूख जाता है, ड्राई हो जाता है, जम जाता है, एंटीबायोटिक से इन्फेक्शन निकल जाता है, लेकिन पूरी तरह फिर भी लगता है कि नहीं, ठीक नहीं हुआ। तो वो साथ में आप एसेंशियल ऑयल ये सब यूज करते रहेंगे तो वो ठीक हो जाएगा। और छोटे मोटे जो बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम हो जाते हैं, वो तो बहुत ही आसानी से बिना दवाई के भी अगर खाली एरोमा ऑयल से करें तो भी ठीक हो जाते हैं। पर मैं रिकमेंड करूंगी, क्योंकि देखिए, कोई होम्योपैथी आप ले रहे हैं या कोई आयुर्वेदिक ले रहे हैं या एलोपैथिक ले रहे हैं, तो वो लेते रहिए, क्योंकि वो उनके अपने काम है। किसी भी थेरेपी के अगेंस्ट नहीं जाना है, वो अपना काम कर रहे हैं, इमरजेंसी में उनका ही काम ज्यादा जरूरी है। लेकिन ये नेचुरल और ऑल्टरनेटिव थेरेपी है, इसको भी साथ में यूज करिए तो ये आपकी लाइफ को आसान बनाती है। अब जो है जो ये रब है, इसको हम दिन में भी लगा सकते हैं, लेकिन बस उसको लगा के फिर हम अच्छे से कपड़े पहने रहे, पैर के तलवों में ना लगाएं, छाती में और पीठ में लगाएं। और अगर घर के अंदर हैं, बच्चे हैं तो घर के अंदर रह सकते हैं, तो वो यूज कर सकते हैं। इस तरह से ये कफ एंड कोल्ड, साइनस, अस्थमा, सब में जिनको एलर्जिक अस्थमा है उनका भी बहुत से लोगों में देखा गया है कि इस इनहेलिंग से, एरोमा ऑयल की इनहेलिंग से अगर कोई पफ ले रहा था तो धीरे धीरे उसका कम हो जाता है और वो बिल्कुल छूट भी जाता है। तो आज के लिए ये सर्दी के मौसम में आप लोगों को एक तोहफा है। अगर आप इनको परचेज करना चाहते हैं तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू, थैंक यू वेरी मच।